फ्रेंड्स, पांडे इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका स्वागत है। ये है स्टूडियो मास्टर RAX 5020 मॉडल का डीजे एम्पलीफायर। इसमें प्रॉब्लम ये था, इसमें थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ाने के बाद इसका आवाज़ फटने लगता था, क्लियर साउंड नहीं आता था। तो आइए देखते हैं इसमें क्या क्या प्रॉब्लम था, मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने इसके सभी ट्रांजिस्टर को चेक किया, इसमें कोई शॉर्टिंग नहीं था। इसका वोल्टेज भी बिल्कुल सही था। ये सेट पहले भी रिपेयर हुआ था। इसका ए जोन बिल्कुल सही चल रहा था, इसके बी जोन में दिक्कत था। ये जो जिनर है, ये दोनों जिनर शॉर्ट हो गया था। नीचे का भी 2 जिनर शॉर्ट था, मैंने उसको चेंज किया है। इस एम्पलीफायर में सभी SMD कंपोनेंट्स लगे हुए हैं। इस जिनर पे कोई नंबर नहीं था, लेकिन इसका नंबर है 4148। मैंने वही लगाया है और ये बिल्कुल सही काम कर रहा है। ये ऊपर का ट्रांजिस्टर भी ख़राब था, मैंने इसको भी चेंज किया है। अब ये हमारा एम्पलीफायर बिल्कुल ओके है। रिपेयर करते समय इसका ये फ्लेक्सिबल जो केबल है ये भी ख़राब था, इसके वजह से हमारा एम्पलीफायर प्रोटेक्ट मोड में चला गया था। इसको भी मैंने चेंज किया है। अब एम्पलीफायर बिल्कुल सही है। अब मैं इसको बजा के आपको दिखाता हूँ।